आपत नाम के राक्षस का वध करने के लिए भगवान शिव ने बटुक भैरव रूप में अवतार लिया। क्योंकि उसकी मृत्यु 5 साल के बालक द्वारा ही हो सकती थी, उसका वध करके देवता और मनुष्य को आतंक से मुक्त कराया। तो यह है बटुक भैरव मंदिर, जो कि बनारस का बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है। अगर आपने इस मंदिर में दर्शन नहीं करें तो कृपया जाके ज़रूर करिएगा। बटुक भैरव मंदिर, बनारस।